نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد আবাজারি قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم انا انزلنا اليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين الا لله الدين الخالص صدق الله العظيم یہ سورہ زمر کی دو آیات اور تیسری آیت کا تھوڑا سا حصہ ہے جو میں تلاوت کیا ہوں. اللہ تعالیٰ فرمائے اس کتاب کا نزول اللہ کی طرف سے ہے جو زبردست ہیں اور ساری حکمتوں کے جاننے والے. ان نام ذلنے لے کتاب بالحق کی یہ کتاب ہم نے حق کے ساتھ آپ کی طرف نازل کی ہے. فاعبد اللہ مخلص لہ الدین آپ اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کی عبادت کیجیے. اللہ خوب سن لو للہ دین الخالص خالص بندگی صرف اللہ ہی کا. تو رمضان مبارک کا مہینہ تو گزر چکا ہے, بہت ساری اعمال کی بہار اعمال کی ہمامی بہار نہیں اعمال کی ہمامی یہ کر رہا ہے آدمی وہ کر رہا ہے فون کر رہا ہے سب کر رہا ہے جو نہیں کرنے والے بھی کر رہے ہیں کرنے والے بھی بہت زیادہ بڑھ کر یہ کر رہے ہیں. تو آپ جو بھی کریں اصل چیز تو اللہ کے پاس قبول ہونا ہے. نہ بھی کرو تم اس سے کیا ہے, نہ چاہے عمل کرو قبول ہونا اللہ کے پاس ہے کہ نہیں. تو قبول کب ہونے والا ہے, تو قبول کی شرائط کیا ہیں, یہ ہر انسان کو جاننا ضروری ہے. تو قبولیت کے اعمال کی سب سے پہلی چیز ایمان ہے. جس کا ایمان صحیح ہے, کافر بھی اگر ہمارے بچپن میں کچھ کفر بھی روزہ رکھتے تھے پورا مانی کے ಎಲ್ಲ ರಂಜಾನ್ ತಿಂಗಳು ರೋಜ ಎಲ್ಲ ಫುಲ್ ರೋಜ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಇವರು ಯಾಕರ್ತಾರೆ ಹೊಸಲಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಬ್ರತದಲ್ಲಿ ರಂಜಾನ್ ಮೇನ ಎಲ್ಲ ಉಪವಾಸ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಯಾಕೆ ಮಿಲ್ಲಿಗೆ ಚೆನ್ನಿವಲ್ಲ ನೀ ಅಮಾಲ್ ಜೊ ಅಲ್ಲ ತಾಲ ಉಸೋ ಫೂಲ್ ಜಬ್ಕೆ ಉಸ್ಕೆ ಅಂದರೆ ಈಮಾನ್ ಹೈ ಔರ್ ವೈ ಸಹಿ ಈಮಾನ್ ಹೈ ಬಗೈರ್ ಈಮಾನ್ ಕೆ ಕೋಯಿ ಅಮಲ್ ಕಬೂಲ್ ಹೋತಾ ನಹೀ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕಿ ಬಾತ್ ಮೇ ಪಹಲೆ ಯೇ ಸಮಝ ತೊ ಹಮ್ ಹಮಾರ ಲೋಗ ಪಹಲೆ ಈಮಾನ್ ಕಾ ಜಾಯಜಾ ಲೇಕರ್ ದೇಖೋ अपने ईमान का जाने का क्या हमारा ईमान सही है. बहुत से लोग ऐसे ऐसे गलत किस्म के मुशरिकान अकायद के अंदर मुब्तला है. तो इसलिए जो है ईमान जब सही नहीं है तो बंदगी कबूल नहीं होनी. पहली इम्पोर्टेंट शब्द नहीं फर क्या करते देखें जी अल तुम अल्लाह शिकायत हाँ जी वो इमार तुम कमाना मान बिल्ला लाइस तो नहीं पास ठीक क्या तुमने हाजियों को पानी पिलाना और خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہا ہوں خانہ کعبہ کی تعمیر کرتے تھے ان کے اوپر ذمہ تھا اس وقت. ارے ہمیں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں سب سے بڑا عمل کون سا ہے ہمارے سے بڑا عمل کون کرتا ہے کہ خانہ کعبہ تو ہمارا لگا کر ہمارے قبضے میں ہم کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں ہم جو ہے حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں ان کو کپڑے دے وہ ننگے طواف کر دیتے ہیں ان کو کپڑے دیتے ہیں ہم لوگ پورا اس کی تعمیر سب ہمارے کنٹرول میں ہے اتنے بڑا عمل کیا ہو. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے جعل تم شکایت الحاج جی وہ عمارت المسجد کما نامنا باللہ والیوم الاخر لا یستون عند اللہ. تم نے ایمان اللہ اور آخرت پر نام رکھنے والوں کو اس کے بارے سمجھ لیا ہے دونوں برابر نہیں ہوتے صاف صاف فرما دیا ہے. تو سب سے اہم چیز ایمان ہے. ایمان کے بغیر کوئی بندگی کسی کی بھی قبول نہیں ہوگی آخر. تو یہ تو ان لوگوں نے فرمایا تھا ہم جن سے ہمارا ایمان صحیح سمجھ لیا بیٹھا ہم نے یہ تمہاری غلطی ہے. اپنے ایمان کا جائزہ لے کر دیکھ اپنے ایمان کا جائزہ ہم کو لینا ضروری ہے. رمضان کے پہلے ہی سے لینا ہے لیکن رمضان تو گزر چکا تو ہر وقت لینا ہے. ایمان درست ہے چلو ایک اسٹیپ بنیادی بات ہو گئی ہماری. تو الحمدللہ ہم نے کتاب لکھی ایمان اور کفر. اور ایک بار اب ذرا جو لوگ نہیں پڑھے ہیں تو اس کو پڑھ کر دیں کہ ایمان کیا ہے کفر کیا ہے ایمان اور کفر دونوں کیا چیزیں ہیں. ایمان کی ضد کفر پھر وہ ایمان کو خراب کرنے والی چیز اور ایک چیز ہے شرک. ایمان کو خراب کرنے والی ایک چیز ہے تو ایمان کا بنیادی بیسک فنڈامنٹل پرنسپل انگلش میں بولنا جا رہا ہوں کیا کرو اصل اصول اصل اصول اصول کا اصل تمام اصل کے معنی جڑ اصل جڑ کیا ہے توحید. اس کو خراب کرنے والی شرک وہ ہے تو وہ بھی تمہارا ایمان خراب ہو جائے گا. ایمان تو ہے لیکن ایمان خراب ہو ایمان اس کی کوئی ویلیو نہیں رہی
तो मुशरिक की काफिर की कोई बंदगी अल्लाह के बारगाह में कबूल नहीं है। तो सारी बंदगी कबूल होने के लिए ईमान की सेहत, सेहतमंद आदमी तो दिल के लिए थोड़ा सकता है ना, वैसे यहाँ भी सेहत पहले, ईमान की सेहत। इसके बाद जो है जो अमल कर रहा है शरीयत के ज़ाबते के मुताबिक है क्या नहीं, वो भी देखना चाहिए। जो चाहे करना लगे तो वो होता है सवाब मिलने वाला है, जो चाहे करने से सवाब नहीं मिलेगा, बल्कि जिस तरीके से बताया गया शरीयत के तरीके से नमाज। अब हम नमाज उठाते एक रुकू करते हैं, दो सजदे करते हैं, एक रुकू क्या, दो रुकू करो, दो सजदे दो रुकू करो, या एक रुकू है एक सजदा करो, कुछ जैसा शरीयत ने बताया है उस तरीके से अमल होना चाहिए। क्या दो चरखा था तेल में जाओ, दो चरखा था चार का पढ़ो, फिर जो लंबी पढ़ो ना। तो शरीयत से जिस तरीके से अमल करने का जो निज़ाम कायम किया उसी को तुम्हारी नमाज होना चाहिए, उसी को रोज़ा होना चाहिए। तो तमाम आमाल जो है जिस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको दिखाया है उसके मुताबिक हमारी हिफाजत होना चाहिए शरीयत के ज़ाबिते के मुताबिक, ईमान दुरुस्त हो, शरीयत में हो। तीसरी चीज़ इखलास, वो तो आमाल की रूह, इखलास क्या है, आमाल की रूह है, यानी इखलास जैसा हम उर्दू में इस्तेमाल करते रहते हैं, खालिस खुलूस, बहुत खुलूस है साहब उसमें, यानी सच्चे दिल से किसी को चाहता है, सच्चे दिल से उससे मोहब्बत करता है तो खुलूस बोलते हैं हम लोग। तो खालिस दूध बोलते हैं, खालिस उसको बोलते हैं प्योर दूध, ये क्या बोले, खालिस शहद है उसमें क्या भी मिलावट नहीं है, खालिस घी है उसमें वनस्पति मिलाया नहीं है। तो इस तरह से यहाँ भी खुलूस की जरूरत, इखलास से पाप अल्लाह मुखलिस लहुद्दीन, आप इखलास के साथ अल्लाह की बंदगी करें। अला खूब सुन लो, खालिस बंदगी सिर्फ अल्लाह का है, तो अल्लाह को राज़ी, इखलास यहाँ क्या है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए बंदगी करना है, कोई और मकसद ना हो इंसान। मुख्तलिफ मुख्तलिफ मकासिद से लोग करते रहते हैं, ज़रा काम हो जरा कर को जरा करेंगे, ज़रा तुम्हारा स्टैंड टाइम हो जाएगा, लोगों में कुछ नाम हो जाएगा, कुछ पोजीशन बन जाएगी, सब मैंने काम इसलिए करोगे मुझे ये मिल जाए, पर कुछ मकाम मिल जाए, सब बोल रहे हो भी आदमी बोल के कर रहे हो भी, थोड़े सोशल काम करना देखो जरा लोगों में ये हो जाता, उसके बाद वो क्या भी करोगे सोशल काम। कोई अमल हो अगर अल्लाह को राज़ी करने के लिए है तो इखलास, उसमें कोई और मिला हुआ है, जैसा दूध के अंदर एक थोड़ा सा पानी मिलाया तो लेकिन खालिस नहीं होता, उस तरह इसके अंदर कोई और गर्ज मिल गई, ये भी होता है वो भी होता है, दोनों होता चलो करेंगे। नबी मूसा रज़ी अल्लाह तआला قال جاء رجل يسأل قال الرجل يقاتل للمغنم والرجل يقاتل ليرى مكانه والرجل يقاتل للذكر وأي في سبيل الله قال من قاتل لتكون كلمة الله العليا هو في سبيل الله। अबू मूसा आशरी से रिवायत है अल्लाह के रसूल सामने एक पास एक सहाबिया को पूछते हैं, अल्लाह के रसूल एक शख्स जो है इसलिए अल्लाह के राह में लड़ रहा है कि उसे माल गनीमत मिले, एक इसलिए लड़ रहा है कि अपनी बहादुरी दिखाए, एक इसलिए लड़ रहा है कि उसका नाम मशहूर हो जाए, कौन है अल्लाह के राह का मुजाहिद, जो सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए लड़ रहा है वो अल्लाह के राह का। तो हम जो अमल कर रहे हैं दूसरे को छोड़ दो, हर एक अपनी याद जा जाएगा कि मैं किस लिए कर रहा हूँ, जो अमल मैं कर रहा हूँ किस लिए कर रहा हूँ, अल्लाह को राज़ी करने के लिए, इसमें कोई और चीज़ मिली हुई है क्या, बहुत अच्छी तरह देखना पड़ता है आदमी अपना अपना जायज़ा लेना, तो बस अपना जायज़ा लेना मुश्किल होता है आदमी, इसलिए तो किसी के सब्र कर देता है। जो आदमी जो है अब बीमारियाँ आती है, बीमारियाँ तो क्या है अपना डायग्नोस कर सकते हैं क्या, किसी भी डायग्नोस करने के लिए डॉक्टर के पास चला जाता है, यहाँ भी वही बात है, नफ्स के अमराज का इलाज करने के लिए किसी नफसानी डॉक्टर, जो नफसियाती डॉक्टर है रूहानी डॉक्टर की तरफ अपने हवाला करना पड़ता है। आदमी अपनी तरफदारी करता है, खुद पसंद भी इंसान के अंदर है, खुद पसंद भी इंसान के अंदर है, वो उसको अपने आप को मैं अच्छा हूँ अपने आप अच्छा समझता है आदमी जो है ईजा बुल मरी, अल्लाह के बोलते हैं कि ये एक मर्ज है, ये एक मर्ज है, सबसे खतरनाक मर्ज जबल शुहन हवम मुतबन शोहन मुताउन वही जाबुल मरी ले वही अशद्दुहन
तीन अमराज बना अलग अलग रहे, ख्वाहिश जिसके पीछे फॉलो कर लगता है, हवंग मुत्तबर वो ख्वाहिश जिसके पीछे इंसान लग गया, ख्वाहिश पर वो चुबड़ता नहीं, पूरी ख्वाहिश होना चाहिए। शुहन मुताउन उसके अंदर हिर्स पैदा हो गई है, फिर इसकी इत्तेबा कर रहे हैं आदमी। शुहन मुताउन जिसकी वो इताअत कर रहा है, वह ईजाबुल मरी बिनफ्सी ही, आदमी का अपने नफ्स को पसंद करना, अच्छा समझना। जब अपने आप को अच्छा समझ लेता है तो होगा बस मैं अच्छा हूँ, ये इंसान की नफ्सियत मर, अपने आप को अच्छा समझना। कोई अपने आप को बुरा समझता है बोलो, बुराई होता है तो डिफेंड कर लेते, नहीं लो मैं उसका ऐसा नहीं कर रहा, मैंने कोई उसको बताता है कि ऐसा नहीं सब ऐसा नहीं है, नहीं नहीं तुम क्या बोलो मैं ऐसा नहीं। तो ये जो है इंसान का जो मर्ज है वो अपने आप को अच्छा समझना। तो एक शिक्षा के पूछता है सर कि मैं कब अपने अच्छा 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 समझूँ अपने आप को, जब तुझे देर बुरा होने का गुमान हो। फिर पूछता है मैं कब बुरा समझूँ, जब तुझे अच्छा होने का गुमान हो। तो अपने आप को अच्छा समझना ये सबसे बड़ा खतरनाक मर्ज है, आमतौर पर समय पाया जाता है, ये किसी इंसान का नहीं था। लोग अपने आप को अच्छा समझते हैं, अपना आदमी डिफेंड करता रहता है। तो ये नफ्स का मर्ज है, इजाबुल मरी बिनफ्स ही, अपने आप को अच्छा समझना। तो इखलास नहीं होता, क्यों कर रहा है, क्या कर रहा है, क्या अल्लाह को राजी करने के लिए कर रहा है, क्या कर रहा है, या मैं सब अल्लाह को राजी करने जो जो क्या बोलते बोल रहा हूँ। इसीलिए सब लोग अंधेरे में पड़े हुए, जिन्होंने अपने नफ्स को पाल कर खूब मोटा कर रखा है, अपने नफ्स को खूब पाल कर मोटा कर रखा है, और जो भी अमल कर रहे हैं कल कुछ काम आने वाला नहीं। नबी उमामत रज़ी अल्लाह तआला इन्ना ला यक़ुलु इल्ला मा काना खालिसन उब्तुगी वजहु, अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला सिर्फ उसी अमल को करते हैं जो खालिस अल्लाह के लिए किया गया है। इन्ना ला यक़बलु नहीं कबूल करते इल्ला मा काना लहू खालिस, खालिस अल्लाह की। उब्तुगी वजहु अल्लाह की रजा चाहेगी उसके अंदर, जिस अमल में अल्लाह की रजा चाहिए वही अल्लाह उसको कबूल करते हैं। जिस अमल के अंदर मुख्तलिफ अगराज शामिल हो जाते हैं बेकार होता है, किसी काम का नहीं। तो सबसे अहम हदीस जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने और फिर साहिब मिश्कात ने जिसे अपनी किताबें शुरू की हैं, अन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाला रसूल सल्लम इन्नमा अल-आमालु बिन्नियात, आमाल का दार मदार नियत पर है। लिखुल लिमन मानव, आदमी को वही कुछ मिलेगा जिसकी वो नियत कर रहा है। फ़मन कानत नियतु फ़मन कान हिजरतु इलल्लाहि व रसूलिही फ़हिजरतु इलल्लाहि व रसूलिही फ़मन कान हिजरतु इलल दुनिया युसीबुहा व इमरातिन तज़व्वुजुहा फ़हिजरतु इला मा हाजर इलैह, अगर किसी ने हिजरत इसलिए की है कि दुनिया हासिल करे, किसी औरत से निकाह करे, तो उसको कुछ नहीं समझाएगी, अल्लाह के लिए समझाएगी। अल्लाह रसूल के लिए किया है उसको अल्लाह रसूल की हिजरत के साथ अल्लाह के रसूल की तरफ हिजरत करते हैं ना, अल्लाह के रसूल मदीने में थे, अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया है तो उसकी उसी लिए समझाएगी, उसको हिजरत का सवाल मिलेगा। किसी वहाँ जाके बाद वहाँ खलास हो जाएंगे, हाँ तो एक कोई थे उन्होंने कहा कि औरत से कहा कि तुम वहाँ जाओ हिजरत करके, मैं तुमसे निकाह करूँ, हिजरत करके वहाँ गए। औरत का नाम क्या था, उम्मे कैस था, तो उसका नाम ही मुहाजिर उम्मे कैस होगा, मुहाजिर फी सबीलिल्लाह नहीं, मुहाजिर फी सबीलिल्लाह उसका नाम नहीं रहा बल्कि मुहाजिर उम्मे कैस के नाम से रखा, देख रहे हैं। तो हर काम अल्लाह के अल्लाह को राज़ी करने के लिए होना है, छोटा है और बड़ा, तो अल्लाह ताला उसी को कबूल करते हैं जो अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया गया। जो अमल कबूल नहीं हुआ है चलो बेकार गया भाई, बेकार जाता नहीं जहन्नम में ले जाता, ये देखो यहाँ है मसल मसल क्या करे, वो वेस्ट हुआ थी बेकार हुआ, बेकार नहीं होने, बेकार होता तो कुछ कुछ थोड़ा सा गुंजाइश थी। नबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला क़ाल क़ाल रसूल सल्लम अव्वल अन्नास युग़्ज़ा यौम अल-क़ियामति रजुल उस्तुशिद फ़ी सबीलिल्लाह फ़ौती बिही फ़अरफ़ नियमहु فارفها فقال فما من دفيا قال قاتلت فيك حتى استشهدوا قال كذبت ولكن قتل لي قال جري فقد قيل ثم امر به فصيب على وجهي ثم القي في النار। حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے جن تین لوگوں کو اللہ کے بارے میں دے چلے تو کافی رہے ایمان والے کافر میں چلو تمہارا سیکشن الگ ہو جاؤ ईमान वाले आ जाओ, एक मर्द शहीद
अल्लाह के हराम में जिसको शहादत का दर्जा मिला है, जाके शहीद हो गया वहाँ, उसको एक कारी हाफिज आलिम मुफ्ती उसको लाया जाए। फिर एक आदमी जिसको अल्लाह ने दौलत दी बेहिसाब, जो है अल्लाह के राह में खर्च करने वाला है, सखी दाता को लाया जाए। तीनों का मुकदमा, पहले उस मर्द जिसे पूछेंगे अल्लाह ताला उसको अपनी नेमतें, फअर्रफु नेमहु, अल्लाह ताला तुझे हमने ज़िंदगी दी थी, तुझे ये दिया, उधर से अल्लाह ताला सब नेमतें याद दिलाएंगे, फ़र्क हो सब, हाँ अल्लाह तेरी सारी नेमतों का मैं इकरार करता हूँ, तेरी सारी एतराफ़ करता हूँ। फमाम तुम्हें क्या कह रहे कातल तो फिक्र तेरी राह में, मैं तो जिहाद किया, किताल किया और मुझे लोग ठीक कर दिए, तब तस्तुशी तू कि मुझे शहादत, मुझे लोगों ने कत्ल कर दिया, कसर तो तू झूठा है, अल्लाह ताला साफ़ करें उसको। इसका कन्वर्सेशन अल्लाह और बंदे के दरमियान चला, ये देखो किसी और के दरमियान होता तो बात होती, बोला कि नकर कातल लियुकाल हुवा जरीउन, तू इसलिए जो है गया था कि मरने के बाद लोग तुझे बहादुर के नाम से याद करते रहे, शहीद के नाम से तेरा जिक्र होता रहे। फिर क्या दे सुम उमिर भी फर्स्ट ले जाओ, हुक्म दिया जाएगा, फिर सुई भी अल्लाह बजी उसको मुँह के पीछे ले जाएगा, सुम और फिर नाश धन उड़ाते हैं, ये देखो चुप बैठा ना जा कोई जहाज में बैठता था तो कम से कम जो है ईमान रहता था, जाते हो जाते जहाज में जाके नीयत ख़राब रह के जो है अपनी जो है शोहरत के लिए गया आदमी उसका अंजाम बुरा। अब हदीस के रावी ये तीसरी सुना के बेहोश जाते थे, मान हदीस सुना के बेहोश जाते थे, ये एक तिहाई हदीस है, सुम रजुल تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن, फिर दूसरे शख्स को लाया जाएगा इसने दीन का इल्म हासिल किया, تعلمه وعلمه लोगों को भी सिखाया, وقرأ القرآن कुरान पढ़ता रहा, कारी हाफिज आलिम सब बनाया, कुछ भी नहीं सब कुछ है। فعرفوا نعمه فعرفها, सर भी नमतों को अल्लाह ताला बताएंगे तुझे क्या क्या नमतें हमने दी थी, فعرفها قال فما عملت فتنها تعلمت العلم وعلمته मैंने इल्म हासिल किया, इल्म सिखाया, وقرأت करत फिर कुरान तेरे लिए मैं कुरान पढ़ा, कसब लेकिन काल अन्न का आलिम फ़कत कील है, बकर कुरान लिखो वो कारी उन तुझे इसलिए तूने कुरान इसलिए पढ़ा, कारी है हाफिज़ नहीं है, कला तो नहीं, कला नहीं कर रहा है, कारी नहीं हाफिज़ नहीं, फ़कत कील सब कहा जाता, सुम उमिर भी हुक्म दिया जाएगा, सुम सुई बाला वजही फिर मुँह के बगैर दिया जाना बड़ा दे रहे हैं। अब जो हदीस कह रहा है कि सुनाते हैं और बेहोश जाते थे, ये हदीस सुना के इतना और बेहोश जाते थे, सुम रजुल आता मिन असनाफिल माली वसल्लल्लाहु अलैहि व आता मिन असनाफिल माली कुल्ली, अल्लाह ने सारे तरह का माल दे रखा था, देता अल्लाह ताला बाज़ लोगों को, फऊती भी उसको लाया जाएगा, फअरफू नेमहु अल्लाह ताला अपनी नेमत याद दिलाएगा, फअरफ सब नेमतों का इतराफ़, हाँ अल्लाह ताला सब मैं इतराफ़ करता हूँ सब नेमतें तूने दी थी, फमा मिल तो फिर तूने क्या किया, माँ तरक तू फी से बिलिन तुहिब्बू इल्ला अनफ़क्तु फ़ीहा, बड़े बोल्ड से बोल रहे हैं जिस राह में भी तू खर्च नहीं होते मैं बराबर खर्च ही कर दिया, जहाँ तू खर्च करने का हुक्म दिया था मैंने खर्च कर दिया, खर्च की बर नहीं रहा कसब बोला कि नगर फल तली उपाल हुआ जवाब, तो इसलिए खर्चे लोग तुझको सखीदा तक है, फ़कत कील कहा जा चुका था तेरी जो नीयत थी कहा जा सके, जब ले जाओ तुझे लिखे वो उमिर भी हर चीज़ के भी अल्फाज उमिर भी हुक्म दिया जाएगा, वो सुई बला बजी मुँह के घिसड़ते ले जाएगा, वो सुम उल्के फिर नार। तो नीयतों का जायज़ा लेना, दिखने तो बड़ा माल है, दिख रहे अल्लाह के राह में जिहाद में जाना और फिर शहीद हो जाना, हदीस में आता है उसके खून का खतरा ज़मीन से पड़ने से मफरत हो जाती है, खून का खतरा ज़मीन से पड़ने से पहले मफरत हो जाती है, इधर मरते ही फौरन जन्नत में दाखिला हो गया है, जो है जन्नत के जो है परिंदों की पोटों में उनको दे जो है जन्नत के फल खा रही हैं, जन्नत की नहरों से पी रही हैं, अरश के नीचे कंदीले हैं वहाँ जाके आराम कर रही हैं, हर तरह का आराम है। देखो तो अल्लाह के रसूल को जितनी ख्वाहिश थी मालूम, मैं नहीं चाहता किसी जहाज में पीछे रहूँ हूँ, क्योंकि अगर मैं चला जाऊँगा तो सब लोग गमगीन हो जाएंगे, सबको सवारी दे सकता नहीं मैं, वही बन वो सुम भैया मुझे अल्लाह के नाम कत्ल किया जाए फिर जिंदा किया जाए फिर कत्ल किया जाए, कितने बार बोला मुझे अल्लाह के नाम कत्ल किया जाए फिर जिंदा किया जाए, ऐसी मौत शहादत की मौत, सबसे अलग दर्जे की मौत शहादत की मौत, अगर वो अल्लाह के लिए नहीं है तो देखो अल्लाह के लिए है कि नहीं है अब कौन फैसला कर सकता है, जाहिर तो बोले शहीद हुआ जी अल्लाह के नाम जाएगा।
ये तो कहेंगे आलिम कारी, वो क्या बोलेंगे? देख रहे हैं हम जायजा लिख देखिए, आलिम कारी मुफ्ती हाफिज क्या है, क्या अल्लाह के लिए कर रहे हैं? उनको खुद जायजा लेना चाहिए कि हम किस लिए कर रहे हैं। एक आदमी जो अल्लाह के राह में दे रहा है क्यों दे रहा है, किस लिए दे रहा है? तो ये एक ही अमल नहीं, सिर्फ तीन अमल बड़े बड़े, इसके अलावा तमाम अमल जो अमल भी अगर है और एक हदीस के अंदर आता है बड़ी ही जो है क्या लर्जा देने वाली है, इंसान के अंदर लर्जा पैदा करने वाली हदीस है, वो भी अबू हुरैरा से रिवायत की गई है। नबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा, रसूल सल्लम तवज़ु बिल्लाहि मिन जुब्बिल हुज़्न, अल्लाह से पना तलब करो जुब्बिल हुज़्न, जुब कहते हैं कुआं, ऐसा कुआं कच्चा कुआं, कुआं बना के क्या करते हैं दीवार सब बनाए रहते हैं, वो भी वो सब दीवारें नहीं बनी थी, कच्चा कुआं रहते, इसकी दीवारें नहीं बनी। जुब्बिल हुज़्न, हुज़्न माने गम, गम का कुआं, गम के ऐसे कुएं से तुम पनाह मांगो। तो साहब ने अल्लाह के रसूल ये क्या है जुब्बिल हुज़्न, नया लफ्ज़ दिखा, वादिन फील जहन्नम, जहन्नम का ये गड़ा है, जहन्नम की ये वादी है, या तवज़ु मिन जहन्नम फी कुल मिन अरबत मियत मर्रा, ये वो जहन्नम की वादी है कि जहन्नम से दिन में 400 मरतबा पनाह मांग रही। जहन्नम पनाह मांगना तो कितनी खतरनाक पनाह बताओ, इंसान नहीं जहन्नम खुद पनाह मांग रही, इतना खतरनाक जो है गड़ा है जहन्नम का। मैयत कुलो या रसूलल्लाह के सुल इसमें किसको दाखिल किया जाएगा? अल कुर्राउ मुराउ नबी आमालिहिम, वो दीन का इलम पढ़ने वाले लोग जो दिखाने के लिए आमाल करते। तो बहरहाल जो है अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं अना अगना शुरकान शिरक मन अमिल अमलन व शिरक फी में, कि शिरक तर्क व शिरक, जो कोई अमल करे उसके अंदर किसी और चीज़ को अपनी गर्ज गायत दूसरी रखे, किसी और को शरीक करे यानी किसी और गर्ज को शरीक करे, मैं सब छोड़ देता हूँ, मैं सबसे बिल्कुल बेजार हूँ, मैं किसी अमल को कबूल नहीं करता जिसमें किसी और की कोई और चीज़ में शामिल की गई है। अना अगना शुरका तमाम शरीकों से बेजार हूँ। दूसरे लोग कहते हैं रंदे लो तुम्हें हम बिल्कुल करेंगे, तुम्हें पार्टनरशिप, पार्टनरशिप अल्लाह को पसंद है, अमल कर रहा सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए, कोई और उसके दिल के अंदर ना हो। बहुत अफसोस के साथ देखा जा रहा है कि किस तरह से दीन के अमाल हो रहे हैं, हम नहीं वो खुद अपने मुंह से बोले तो क्या करें, उसके बाद क्या बचा करने वाला खुद अपने मुंह से कि मैं इसलिए कर रहा हूँ बोले तो क्या रहा बताओ। वैसे दूसरे उनके आसार से खुद मालूम हो जाता है कि अमाल किस लिए कर रहा है आदमी, आदमी दूसरा आदमी अंदाज़ कर सकता है, अगर वो खुद मुंह से बोलेगा कि मैं इसलिए कर रहा हूँ तो हो गई है तो और क्या बोलना, हम कहीं कुछ याद करेंगे, उनके हालात से मालूम हो रहा है कि ये अमल जो है अल्लाह के लिए नहीं, ये जो अमल कर रहा है आदमी अल्लाह के लिए नहीं है। आदमी नमाज़ पढ़ा अल्लाह भी बोले कि जो है नमाज पर लंबी कर देता है, नमाज पर अच्छा कर देता है, लोग देख रहे हैं अरे कितना धोखा दे रहा है, किसको धोखा देना चाह रहा है, नमाज ज़रा अच्छी पढ़ता हूँ पढ़ाता है कि नमाज अच्छी पढ़ता है, लोग देख रहे हैं नमाज अच्छा ढंग से पढ़ा, कोई नहीं देख रहा है कैसा भी पढ़ लेता। इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम व अमालिकुम, अल्लाह तुम्हारी सूरतों को तुम्हारे वलाकिन इला कुलूबिकुम, तुम्हारे दिलों को देखता है, दिल में दिल ने तुम्हारी नीयतों को देखता है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, सारे अमाल का तुम्हारा नीयत पर रखा है। नीयत क्या है? दिल का इरादा। नीयत किसको कहते हैं? दिल के कसब इरादे का, तुम्हारा क्या इरादा है इसके अंदर, किस मकसद से कर रहे हो, क्या गर्ज़ वगैरह है अमल की। तो इसलिए आदमी अमल करने से पहले अपनी नीयत को खालिस करे, नीयत का जायज़ा ले, मैं क्या कर रहा हूँ किस लिए कर रहा हूँ। ये फील बिल्कुल लोगों ने जो छोड़ी दिया है, बस निकलो ये करो वो करो सब कर रहे, किस लिए कर रहे हैं? छोटे छोटे नहीं बड़े बड़े लोग क्या है, किसके लिए झगड़ा चिल्ला है, वही बड़ा बनता होगा तू बड़ा तो इसलिए पड़े ये काम करने लेते, तुम ये अल्लाह के लिए काम करो किसके लिए कर रहे हो। छोटे लोग बोल सकते हैं, बड़े तुम क्या किस लिए तुम्हारे झगड़े चले हुए, तुम्हारी रस्ता खींची किस लिए चली हुई है, तुम्हारी कोर्ट कचहरी किस लिए चली, सिर्फ यहाँ तक नहीं कोर्ट कचहरी हो तो कोर्ट कचहरी तुम्हारी किस लिए चली हुई है, तू बड़ा कि मैं बड़ा रे नफ्स की तो बात है ना, बड़ा बनना किसका काम है, नफ्स का काम है। ये नफ्स के लिए तो तुम कर रहे हो, अल्लाह के लिए कर रहे हो, अल्लाह के लिए कौन करना, मुझे जरूरत है तेरा काम क्या है, दिन का काम तो मैं करूँगा, ये किसी के दिल में आता है? आज इसके इतने मोहताज हैं लोग, मैं बोल रहा हूँ इससे बढ़कर कभी मोहताज नहीं होंगे, यानी इस
फिक्र के, इस जो है कोशिश के कि अपने नफ्स को सुधारना, अल्लाह के लिए काम करना। अल्लाह के हमें झगड़ते हैं, बोलते अल्लाह के हमें झगड़ता है, झगड़ता नहीं, मैं क्या अल्लाह के लिए काम करना है, चलो कर दो, मुझे क्या, मुझे यहाँ तो ठहरा हूँ, वहाँ तो ठहरा, मुझे क्या करना, मुझे आगे तो ठहरा हूँ, कहाँ करना है, किधर, मुझे अल्लाह के लिए काम करना है। आपस में रस्सा कशी ऐसी हो रही है, कहाँ भी क्लोज रूम में नहीं हो रहा है, अल्लाह लहलान हो रहा है, कोर्टों में हो रहा है, किसका, छोटे छोटे लोगों ने, बड़े लोगों को हो रहा है। तो ये नफ्स को जो है, जब तक आदमी, इसलिए फरमा कद अफलहा मन ज़क्का, कामयाब हो गया जो अपने आप को पाक कराए, छोड़ दी उसे नफ्स, ढीली ऐसी लगाम छोड़ दी, उनको नचा रहा है कौन है, बड़े बड़े जाड़े वाले हजरत अल्लामा मौलाना हो गए, आगे आगे पीछे सब लाख छोड़ो लगाए गए हैं, कौन है, हजरत अल्लामा मौलाना हो, क्या कर रहे हैं, कोर्ट में लड़ रहे, कोर्टों में लड़ाई चली हुई है, माने क्या है, किसी लिए, कौन बड़ा बनना, मेरे अल्फाज नहीं है, कौन बड़ा बनना, उनके अल्फाज है, कौन बड़ा बनना, मैं अपने अल्फाज पे नहीं बोल रहा हूँ, वो खुद इनके अल्फाज, बताओ क्या हासिल हुआ, बताओ तुम्हारी इतनी सारी मेहनतों से तुम्हारा मकसद क्या था कि मैं बड़ा बनना है सर। तो आज जो है इस राह में और इस लाइन से दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए तो जो है कोशिश करने की सख्त ज़रूरत है कि नफ्स को पाक करना है, किससे, नफ्स की ख्वाहिश से, नफ्स बड़ा बनना चाहता है, नफ्स ये तो बड़ा बनना चाहता है, मतलब है, तो ये हुब जा कर लगे, ये सबसे आखिर में जाइए, हमारे सूफिया कराम ने लिखा है सबसे आखिर में चीज़ निकलने वाली हुब जा, आदमी काम कर रहा है किसके लिए, दीन का, हुब माल के लिए, हुब जा के लिए, हुब माल हुब जा, माल के लिए और पोजीशन के लिए काम कर रहा है, और कुछ इसके लिए क्या नहीं, अल्लाह के लिए नहीं करना, अल्लाह के लिए करने वाला काम भी करता मुझे अल्लाह के लिए करना भाई, मुझे यहाँ फिर करो, यहाँ फिर करो, मुझे क्या, मुझे कोई पोस्ट की ज़रूरत नहीं, मुझे बड़ा बनने की ज़रूरत ही नहीं, अल्लाह के लिए काम करना। तो अल्लाह ताला साफ फरमा दिया कद अफलहा मन ज़क्का वक़द ख़ाब मन दस्सा, कामयाब हो गया जो इस नफ्स को पाक करा दिया, नाकाम नामराद होगा जो नफ्स को इसी बुराई में घुसा दिया, बस नफ्स बुराई के अंदर डूब गया, साफ नजर आ रहा ना क्या कर रहा है, नो आपस के झगड़े, आपस के एक दूसरे पर जो इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, एक दूसरे पर जो है एतराज़ किए जा रहे हैं, क्या क्या काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, काम है क्या, सोच ये कर रहे हैं काम है, कौन, बड़े बड़े लोग हैं, छोटे लोगों को छोड़ दो, छोटे लोग करें तो क्या बोलेंगे, मालूम नहीं है, अकल नहीं है उनको, उनको शऊर नहीं है, नफ्स का तुम्हें, तुम्हारा इतने बड़े लोगों का तस्किया नहीं, और दूसरे बच्चों में क्या हुआ है, लोगों का, आम लोगों का तस्किया क्या हुआ। तो आज जो है तस्किया नफ्स की इतनी सख्त ज़रूरत है, एक छोटे आदमी से लेकर बड़े आदमी, तो वही अमल अल्लाह के बारगाह में कबूल होगा जो सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया गया है, हाँ, नफ्स को नफ्स की ख्वाहिश पर किया गया तो कोई अमल कबूल होने वाला नहीं अल्लाह के बारे। तो रमज़ान हमारा गुजर गया और भी बहुत सारे अमल हमारे हुए, अब जो कुछ हुआ सो हो चुका है, आइंदा हर आदमी सोचे कि मैं किस लिए कर रहा हूँ ये अमल, हर आदमी अपना जायज़ा ले, फिर कोई ऐसे आदमी जो नफ्स की शरारतों से तुमको आगाह करने वाला है, उससे ताल्लुक जुड़े, तुम्हारे हर काम को अच्छा बोलने वाला तो नहीं हो सकता, तुम्हारी बुराई को टोकने वाला हो, तुम्हारे नफ्स के अमराज को जो है बताने वाला हो, देखो ये नफ्स के अमराज है, ये तुम्हारे नफ्स के अमराज है, ये तुम्हारे नफ्स के अमराज है, नफ्स किस तरह इंसान को धोखा देता है बताने वाला होना, बहुत अच्छा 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 हरेक मुँह थपक के बहुत अच्छा बोलने वाला, ये नहीं होना चाहिए। तो ऐसे कुछ अभी बचे खचे कुछ लोग हैं, बचे खचे कुछ लोग हैं अभी, क्योंकि जब तक दुनिया बाकी है ऐसे लोग रहना ज़रूरी है, तो उनसे तुम्हारा ताल्लुक होना चाहिए, वो आपको बताएंगे कि जो है क्या करना है, हम लोगों को किस तरह अपनी इस्लाह करना है, किस तरह इस्लाह कर लेना है, कहाँ नफ्स हमारा धोखा दे रहा है हम लोगों को, हाँ। तो सबसे बड़ा जो है इंसान का जो है हम नहीं करें, कौन कर रहे हैं, एक बहुत बड़े नबी वमा उबरियो नफ्से इन नफ्सल अम्मारा तुम बिस्सू, हम अपने अल्फाज में नहीं बोल रहे हैं, एक नबी जो अल्लाह के फरमाए अल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम, जो बहुत बड़े करामत वाले थे, उनके बाप करामत वाले, उनके दादा, उनके पड़ता सब करामत वाले, बुजुर्ग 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 के बेटे, बुजुर्ग के बेटे, बुजुर्ग के बेटे, यूसुफ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं वमा उबरियो नफ्से, मैं अपने नफ्स को पाकीज़ा ठहराता, इन नफ्सल अम्मारा तुम बिस्सू, बेशक नफ्स को बुराई का हुक्म देता, इन लोगों को बड़े बड़े लोगों को तुम क्या इल्ज़ाम लगा रहे हैं साहब, तुम्हें छोटे नहीं भाई, हम नहीं लगा रहे, कौन का लगा रहे हैं,
एक बुजुर्ग तरीन नबी, उनकी जबान से अल्लाह ताला कहलवा रहे हैं कि जो है नफ्स लम्मारतुन बिस्सू, मतलब नफ्स बुराई का ही हुक्म, सिवाय जिस पर अल्लाह का रहम हो जाए, इल्ला मा रहिम रब्बी। तो ये लगाव है इंसान के साथ जो रमज़ान में हुआ हो गया, हाँ, तो हम आमाल की कबूलियत की शराइत के अंदर से हम चलती है कि हमारा ईमान दुरुस्त हो, दूसरा जो अमल हो शरीयत के मुताबिक, तीसरा अल्लाह को राज़ी करने के लिए हो, तो उसी को इखलास कहते हैं। वहाँ आके इंसान का रब मुख्तलिफ अपनी अगराज मकासद को घुसा देता है नफ्स, इंसान का नफ्स वहाँ के अपने अपराध अपनी जो है पहचान घुसा देता है। तो अल्लाह ताला हम सबको जो है नफ्स की शरारतों से बचकर खालिस अल्लाह के लिए काम करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।